ओए रोमियो, तेरी बहुत शिकायत सुन रहा हूँ। नहीं, बहुत शिकायत सुन रहा हूँ। दिन भर तू लड़कियों से चैटिंग करता रहता है या फिर गेम खेलता रहता है। पढ़ाई क्यों नहीं करता है? किस चीज़ की कमी है तेरे पास? नहीं, कमी तो किसी चीज़ की नहीं है। भगवान का दिया सब कुछ है। टाइम है, किताबें हैं, नोट्स है, हौसला भी है। हौसला तो इतना है कि अगर एक दिन पढ़ने बैठ जाऊं तो टॉप कर जाऊंगा। तो फिर पढ़ क्यों नहीं रहा है? वही साला मूड नहीं बन रहा है।